हाय फ्रेंड्स, ओडिशा स्टाइल में आपका स्वागत है। और चलिए आज हम लोग दो ऐसे मेडिसिन का यहाँ पर नाम देखते हैं जिसमें एक सिरप है और एक टैबलेट है। तो पहला है फ्रेंड, आप इसको देख सकते हैं रिश्वास। और इसका यूटिलाइजेशन क्या है फ्रेंड, यह आपको अगर ड्राई कफ है उसमें बहुत ही फायदा करता है। और यह डॉक्टर रेड्डी का है। और इसका अगर कंपोजिशन देखा जाए, लेवोड्रोप्रोपिजाइन एंड क्लोरोफेनिरामाइन मेलिएट सिरप है फ्रेंड, इसका कंपोजिशन। और यह डॉक्टर रेड्डी का है। डॉक्टर रेड्डी बहुत ही ट्रस्टेड ब्रांड है। और इसका देखिए, इसमें एक आपको इस तरह से मेजरमेंट करने के लिए रहता है, जिसमें आपको मेजरमेंट का सारा इसमें स्केलिंग किया हुआ रहेगा, जो कि आप उस पर देख पा रहे होंगे। तो फ्रेंड, इसको लेना कैसे है, तो यहाँ पर देखिए क्लियर कट लिखा हुआ है, डोजेज एज डायरेक्टेड बाय द डॉक्टर। और फ्रेंड, यह बहुत ही कारगर है, खास करके जो कफ से परेशान होते हैं। और यह पुराने से पुराने कफ को ठीक कर देता है। और फ्रेंड, यह केवल मैं यहाँ पर मेडिसिन का नाम बता रहा हूँ। आपको कोई भी मेडिसिन आपको शरीर में इनहेल करने से पहले आपको अपने डॉक्टर से एक बार कंसल्ट जरूर कर लेना है। यह मेरा पर्सनल एक्सपीरियंस के अनुसार बता रहा हूँ कि यह ड्राई कफ में फायदेमंद है, क्योंकि मैंने इसे यूज किया है। लेकिन आपको जब कभी भी मेडिसिन और सिरप यूज करना है तो आप डॉक्टर से एक बार जरूर कंसल्ट कर लीजिएगा, क्योंकि हर कोई का बॉडी का स्ट्रक्चर और हेल्थ स्टेटस अलग होता है। मैं फिलहाल तो अभी इसका केवल रिव्यू कर रहा हूँ। यह बहुत ही जबरदस्त सिरप है फ्रेंड। और जहां तक मुझे डॉक्टर ने रिकमेंड किया था, यह मुझे 3 टाइम लेना है। अगर ज्यादा कफ है, ड्राई कफ है, तो आपको 10 ml 3 टाइम्स, नहीं तो आप 5 to 7.5 ml तक 3 टाइम ले सकते हैं। दूसरा फ्रेंड है, आप यहाँ पर देख सकते हैं, मॉन्टेयर LC टैबलेट है। और इसका कंपोजिशन देखा जाए तो मॉन्टेल उकास्ट सोडियम एंड लेवोसेट्रेजिन हाइड्रोक्लोराइड टैबलेट। और फ्रेंड, इसमें आपको 10 mg मोन्टेलुकास्ट होता है और 5 mg लेवोसेट्रेजिन हाइड्रोक्लोराइड होता है। तो यह आपको रात को सोने के समय खाना खाने के बाद एक टैबलेट लेना है। और जब तक यह कफ रहेगा तब तक इस दोनों को साथ में लेते रहना है। और फ्रेंड, मेरी बात मानिए, यह पुराने से पुराने कफ को अच्छा से ठीक कर देता है। और वीडियो के लास्ट में एक बार मैं फिर से आपको रिक्वेस्ट करता हूँ फ्रेंड, कि कोई भी मेडिसिन लेने से पहले आप एक बार डॉक्टर से एडवाइस जरूर ले लीजिएगा। और फ्रेंड, आप 2 से 3 दिन में कोई भी पुराना से पुराना कफ है उसमें आप इसके असर को देख सकते हैं। तो आप फिर से देख लीजिए, ये वाली सिरप है और ये वाली टैबलेट है। तो मिलते हैं हम लोग नेक्स्ट वीडियो में कुछ नए अपडेट के साथ। तब तक के लिए आप अपना ख्याल रखिएगा। और फ्रेंड, मैं एक चीज और बता देना चाहता हूँ, यह कोविड के सिचुएशन में जिनको ड्राई कफ है उनको भी बहुत बड़ा इसमें बेनिफिट मिलता है फ्रेंड। उसमें भी इस मेडिसिन से बहुत ज्यादा सहायता मिलता है। तो अपना ख्याल रखिएगा। मिलते हैं हम लोग नेक्स्ट वीडियो में। तब तक के लिए बाय बाय।